आपके घुटने में ये डायरेक्ट जाएगा। अब ये डायरेक्ट जाएगा तो इसके घुटने को अपने कट की आवाज करने शुरू हो जाएगी। दूध पिए आप खड़े होकर, अगर आपको पीना है रियल में तो दूध पिए ताकि आपका कैल्शियम भी बना रहे। 2 से 2.5 लाख रुपए खर्चा आता है इसका घुटने चेंज होने का, फिर भी डॉक्टर गारंटी नहीं लेते हैं। आप चलो या ना चलो कोई गारंटी नहीं है। पर आप कभी भी खड़े होकर पानी नहीं पीजिए, और जो भी आपके घर में मसाले वगैरह होते हैं वो मार्केट